हेलो फ्रेंड, कैसे हो? हमारे यूट्यूब चैनल में एक बार फिर से आपका स्वागत है। इस वीडियो के अंतर्गत इसमें बात करने वाला हूं यहाँ पर जिन डिवाइसेस यानी कि जिन लोगों को Redmi Note 10s के अंदर MIUI 13 प्लस एंड्रॉइड 12 का अपडेट आ चुका है, उनके डिवाइसेस में गाइस बहुत सारे इश्यूज आ रहे। सो गाइस एक एक करके मैं उन इश्यूज को फिक्स करने की कोशिश करूँगा। चलिए गाइस आज की इस वीडियो की शुरुआत करते हैं। यदि वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक शेयर और चैनल को यार जरूर से सब्सक्राइब कर लीजिएगा। एंड गाइस हमारे टेलीग्राम ग्रुप का लिंक वीडियो को डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, उसको जाकर गाइस जरूर से ज्वाइन कर लीजिएगा। और जो भी आपके प्रॉब्लम्स आती है आप डायरेक्ट उस ग्रुप के अंदर वीडियो डालिए ताकि मैं उसका बेहतर आपको सोल्यूशन दे सकूं। तो इसके लिए आपको टेलीग्राम ग्रुप गाइस जरूर से ज्वाइन कर लेना। लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डायरेक्ट टेलीग्राम पे आप सर्च कर सकते हो टेक्निकल बाज नाम से, सॉरी गाइस बाज रिपेयरिंग नाम से, आपको वहाँ पर चैनल मिल जाएगा। चलिए गाइस अब बढ़ते हैं सॉल्यूशंस की तरफ। पहला यहाँ पर प्रॉब्लम्स ये आ रही है कि डिवाइस बहुत ज़्यादा लेग कर रहा है। यूट्यूब देखते हो उस टाइम आपका डिवाइस बहुत ज़्यादा लेग करता है, आपके साउंड डिक्रीज हो रहा है, आपका डिवाइस बहुत ज़्यादा हीट कर रहा है। इन सभी प्रॉब्लम्स को मैं फिक्स करने वाला हूँ। और एक चीज़ पहले क्लियर कर देता हूँ, 100% ये प्रॉब्लम्स फिक्स नहीं होने वाली है, जो कि हीट वाली बेसिकली कुछ हद तक हम इसको फिक्स कर लेंगे। बाकी सेकंड जो अपडेट्स आने वाले ऑप्टिमाइजेशन वाले, उसके अंदर शायद इनको फिक्स किया जाए। सो गाइज जिनको साउंड डिक्रीज हो रहा है उनसे मैंने पहले तो ये बोला था कि आप वीडियो रिकॉर्ड करके भेजिए। उनमें से किसी भी यूज़र ने मुझे ना इंस्टा पे भेजा ना टेलीग्राम ग्रुप्स के अंदर भेजा, तो ये सबसे बड़ी आपकी गलती है। आप वीडियो भेजिए। अब मैं आपको बता देता हूँ फिक्स किस तरीके से करना है। सबसे पहला स्टेप है, आप अपने डिवाइस की सेटिंग्स के अंदर आइए। सेटिंग्स के अंदर आने के बाद आपको अबाउट फ़ोन के अंदर आना है। इस डिवाइस की जो रिकवरी रोम है उसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं छोड़ रहा हूँ, वहाँ से रोम को डाउनलोड कीजिए। गाइस जब भी कोई एंड्रॉयड प्लस यूआई दोनों का अपडेट आता है तो इश्यूज आते हैं। जो एंड्रॉयड 12 है ना, बेसिकली इनमें से ज़्यादातर इश्यूज MIUI के कम और एंड्रॉयड 12 के ज़्यादा है, क्योंकि जो गूगल का खुद के ऑफिशियल जो पिक्सल डिवाइसेस है उसके अंदर एंड्रॉयड 12 है, उनमें भी इश्यूज आ रहा है। तो आपको क्या करना है, सिंपली फुल रोम को अपने डिवाइस के अंदर डाउनलोड करना है। अभी तक रिकवरी रोम ही अवेलेबल है, एक दो दिन के अंदर आपको फुल रोम अवेलेबल हो जाएगी। जैसे ही फुल रोम होती है मैं फुल रोम का लिंक भी वीडियो को डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। MIUI 13 के लोगों पे आना है, यहाँ पर आपको 3 बार टैप करना है, आपके अपडेट की एडिशनल सेटिंग ओपन हो जाएगी। यहाँ पर आ जाएगा एडिशनल सेटिंग इज ऑन, आपको 3 डॉट पर गाइस क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद चूज अपडेट के अंदर जाना है। यहाँ पर आपको यहाँ पर 3 लाइन पे जाना है और यहाँ से आपको गाइस क्या करना है, डाउनलोड्स के अंदर जाना है। यहाँ पर गाइस आपको रोम मिल जाएगी। एक बार अपने डिवाइस में फुल रोम जरूर से आपको फ्लैश करने लें। और एक और इश्यू होता है गाइस, आप जब भी नई यूआई या नई एंड्रॉइड वर्जन पे शिफ्ट होते हो तो वहाँ पर क्या होता है कि जो आपका पहले वाला वर्जन था उसके डाटा आपके डिवाइस के अंदर रह जाते हैं और वो डाटा आपके डिवाइस को क्रैश करते हैं, हैंग कराते हैं, लेग कराते हैं। ऐसे इश्यूज आते हैं पहले वाले अपडेट्स की वजह से। इसके लिए सिंपल सा गाइस सॉल्यूशन है। सबसे पहले आपको क्या करना है, सिक्योरिटी एप्लीकेशन के अंदर आना है और यहाँ पर आपको जितने भी क्लीन वगैरह दिखाई दे उन सभी को एक बार क्लीन कर देना है। उसके बाद आपको अपने मोबाइल की सेटिंग्स के अंदर आ जाना है। सेटिंग्स के अंदर आने के बाद आपको ऐप्स के अंदर आना है। ऐप्स के अंदर आने के बाद मैनेज ऐप्स के अंदर आना है। 3 डॉट पे क्लिक करना है। मेरे यहाँ पर हाइड सिस्टम सर्विस आ रहा है, आपके 100 सिस्टम सर्विस आएगा, आपको 100 सिस्टम सर्विस कर देना है। उसके बाद यहाँ पर सर्च आना है और सर्च में आने के बाद सबसे पहले आपको एंड्रॉयड लिखना है। जैसे गाइस आप एंड्रॉयड लिखोगे आपके सामने एंड्रॉयड सेटअप आ जाएगा, आपको इस पर क्लिक करना है। यहाँ पर आपके क्लीन डाटा का ऑप्शन आएगा, मैंने ऑलरेडी कर रखा है इस वजह से नहीं आ रहा है। आपको इसके डाटा क्लीन कर लेना है। उसके बाद आपको फिर से यहाँ पर आना है। नीचे आपको देखिए एंड्रॉयड सिस्टम का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। आपको सिंपल गाइस एंड्रॉयड सिस्टम पर क्लीन कर लेना है और क्लिक करके इसके भी डाटा को एक बार क्लीन कर लेना है। ये हो चुके आपके एंड्रॉयड 12 के डाटा क्लीन। उसके बाद यहाँ पर स्क्रॉल कीजिए, कुछ एपीके और आपको दिखा देता हूँ जिसके लिए आपको दोबारा से सर्च करना है सिस्टम। तो यहाँ पर गाइस मैं सिस्टम लिखता हूँ, तो यहाँ पर आपके सिस्टम लॉन्चर के आपको भी डाटा क्लीन करना है। सो एंड्रॉयड सिस्टम आ चुका है, मैं यहाँ पर सिस्टम लिखता हूँ तो यहाँ पर आ जाएगा सिस्टम लॉन्चर। आपको सिंपली एक बार अपने डिवाइस के सिस्टम लॉन्चर के डाटा को क्लीन कर लेना है। और यदि आपने कोई अल्फा सिस्टम लॉन्चर अपने डिवाइस के अंदर इंस्टॉल कर रखा है प्लीज़ उसको एक बार के लिए गाइस अनइंस्टॉल कर दीजिएगा। उसकी वजह से भी आपको बहुत सारे इश्यूज़ के सामना करना पड़ सकता है। उसके बाद गाइस आपको बैक करना है। यहाँ पर हो सके तो जितनी भी आपको यहाँ पर एपीके दिखा रहे हैं एक बार इन सभी के डाटा क्लीन कर लीजिएगा। यदि आप फेसबुक का इंस्टा के डाटा क्लीन कर लियो तो आप वहाँ से लॉग आउट हो जाते हो, आपकी आईडी जो है वो लॉग आउट हो जाती है। तो इस चीज़ का आपको जरूर से ध्यान रखना है, फेसबुक इंस्टा के नहीं करना है। यूट्यूब में आपके साउंड डिक्रीज हो रहा है तो सिंपली आपको यहाँ पर आना, यूट्यूब लिखना है और यूट्यूब के डाटा को एक बार आपको क्लीन कर लेना है। उसके बाद गाइस साउंड वाली प्रॉब्लम की आपको यहाँ पर साउंड लिखना है। साउंड लिखते साउंड के एपीके आ जाएगी जो कि आपके साउंड को यहाँ पर जो इनहांस करते हैं या जो भी आपको साउंड सुनने को मिलता है वो इसी एप्लीकेशन की वजह से मिलता है। यहाँ पर देखिए वर्जन एंड्रॉयड 12 की है, आपको सिंपली इस पर क्लिक करना है और इसके भी एक बार डाटा क्लीन कर लेना है। इससे भी आपकी जो साउंड है ना वो काफ़ी हद तक फिक्स हो जाएगी। और हो सके तो मैंने आपको पहले ही बता दिया कि जितनी भी एप्लीकेशन यहाँ पर दिखाई दे रही है जो सिस्टम की एप्लीकेशन है, जैसे यहाँ पर 3 डॉट पर क्लिक करते हो
तो यहाँ पर देखिए आपको डिफ़ॉल्ट एपीके आ रहा है, तो डिफ़ॉल्ट एपीके में आइए और यहाँ पर भी आपको बहुत सारी एपीके मिलती है। जैसे फ़ोन को, यदि आपको फ़ोन से इश्यू आ रहा है तो आपको यहाँ पर सिस्टम कर देना है। मान लीजिए यदि आपको कॉलिंग में इश्यू आ रहा है तो डायल में आपको सिस्टम कर देना है। लॉन्चर में इश्यू आ रहा है, यदि आपने कोई और लॉन्चर डाल रखा है पोको वगैरह, तो सिस्टम लॉन्चर में आइए, यहाँ से आपको ऑफिशियल लॉन्चर कर देना है। म्यूजिक में आपको ऑफिशियल म्यूजिक एपीके कर देनी है। प्लेबैक वगैरह में आप जो चाहो वो एपीके सेलेक्ट कर सकते हो। यदि विडमेट में इश्यू आ रहा है तो फोटोज या फाइल मैनेजर वगैरह आप यहाँ से सेलेक्ट कर दीजिएगा। डिफ़ॉल्ट एपीके के रिलेटिव जो भी इश्यूज़ थे वो आपके यहाँ पर मिल जाएंगे। और बाद में आइए अपडेट्स के अंदर, और अपडेट्स के अंदर आने के बाद यहाँ पर जिस किसी भी एपीके का आपको अपडेट अवेलेबल है उन सभी एपीके को एक बार आपको अप टू डेट कर लेना है। देखिए मेरे ऑल एपीके अप टू डेट है और मेरे डिवाइस में अभी तक ऐसा कोई भी इश्यू नहीं है। उसके बाद गाइस बात आती है बैटरी बैकअप वाले इश्यूज़ की। काफ़ी सारे लोगों की बैटरी ड्रेन हो रही है इनके लिए, और ओवरनाइट भी बैटरी ड्रेन हो रही है। तो इसके लिए आपको गाइस क्या करना है, मैनेज ऐप्स के अंदर आना है। जैसे मैं 11 एपीके पे क्लिक करता हूँ, यहाँ पर नीचे आइए, नीचे आने के बाद यहाँ पर आपको ऑप्शन मिल रहा है बैटरी सेवर। आपको सिंपली बैटरी सेवर पे क्लिक करना है और इसको बैटरी सेवर पे कर सकते हो या रीस्ट्रिक्ट बैटरी सेवर पे कर सकते हो। इससे आपकी ये जो एपीके बैकग्राउंड में 10 मिनट चलेगी, उसके बाद क्लोज होगी। तो मैं रिकमेंड करूँगा, ज़्यादा बैटरी ड्रेन हो रही है तो रीस्ट्रिक्ट बैटरी बैकग्राउंड पे डाल दीजिएगा। हो सके तो अपने डिवाइस के अंदर डायरेक्ट मोड को इनेबल कर लीजिएगा और बैटरी सेवर का यूज़ करना स्टार्ट कर दीजिएगा। इनसे भी आपकी जो बैटरी है वो काफ़ी हद तक सेव हो जाएगी। और जितने भी नए विजिट्स हमारे डिवाइस के अंदर ऐड हुए उनको एक बार डिसेबल कर दीजिएगा। जो भी हम विजिट्स होम स्क्रीन पे ऐड करते हैं, जैसे ये घड़ी चल रही है, यहाँ पर देखिए वॉच है, तो इससे भी हमारी जो है ना यहाँ पर बैटरी ड्रेन होती है। तो इस चीज़ को भी आपको यहाँ से एक बार रिमूव कर देना है, क्योंकि जितने ज़्यादा फीचर्स होते हैं उतनी ज़्यादा डिवाइस की परफॉर्मेंस डिक्रीज होती है, उतनी ही ज़्यादा यहाँ पर आपकी जो है बैटरी कंज्यूम होती है। उसके बाद आपको क्या करना है, एक्टिविटी लॉन्चर को डाउनलोड करना है और डाउनलोड करने के बाद यहाँ पर क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद सारी एपीके रेंडर हो जाती है। उसके बाद बैटरी सेवर के लिए मैं प्रो टिप देने वाला हूँ। सो गाइस अब यहाँ पर हम आ चुके हैं। यहाँ पर आने के बाद अब आपको यहाँ पर गाइस लिखना है बैटरी ऑप्टिमाइजेशन, क्योंकि जो बैटरी ऑप्टिमाइजेशन का फीचर्स था वो सेटिंग से गाइस ऑफिशियली तौर से रिमूव हो चुके हैं। आपको एक्टिविटी लॉन्चर के अंदर यहाँ पर जो गाइस वो मिल जाता है। तो मैं बैटरी लिखता हूँ तो यहाँ पर देखिए एक्सट्रीम बैटरी, लेकिन यहाँ पर आपको बैटरी ऑप्टिमाइजेशन भी देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर नहीं मिल रहा, ये रहा हमारा बैटरी ऑप्टिमाइजेशन। इस पर क्लिक कीजिए। जैसे क्लिक करते हैं यहाँ पर नोट ऑप्टिमाइजेशन एप्लीकेशन आ रहा है। सभी एप्लीकेशन को आपको गाइस यहाँ पर ऑप्टिमाइज कर देना है। जिस एप्लीकेशन के लिए ऑप्टिमाइज अवेलेबल है जैसे गेट ऐप वगैरह, इन सभी को आपको एक बार ऑप्टिमाइज कर देना है। मैं एक एक करके दिखाऊंगा तो यहाँ पर वीडियो काफ़ी लंबा हो जाएगा, तो आपको एक एक करके सभी एप्लीकेशन को गाइस यहाँ से आपको ऑप्टिमाइज कर देना है। इससे गाइस आपकी जो बैटरी है ना काफ़ी हद तक सेव हो जाएगी। और उसके बाद एक और टिप आती है गाइस हैंग प्रॉब्लम्स के लिए। आप वीडियो को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, या गूगल पे जाइए और सॉरी गाइस प्ले स्टोर पे जाइए, स्टोरेज एनालाइजर लिखे आपको ड्राइव मिल जाएगी। इसको पे क्लिक कीजिए। इस पर क्लिक करके आपको यहाँ पर अदर्स फाइल को गाइस डिलीट कर देना है। फाइल की कैटेगरीज के अंदर आइए। यहाँ पर ये थोड़ा सा स्लो वर्क कर रहा है, लेकिन मैंने आपको ऑलरेडी 1-2 वीडियो बता रखा है MIUI 13 के अंदर आप किस तरीके से कैसे डाटा को क्लीन कर सकते हैं, उसको एक बार जरूर देखिएगा। और मैं लिंक वीडियो को डिस्क्रिप्शन में छोड़ रहा हूँ, ये बहुत ज़्यादा टाइम लगा मुझे पता है एपीके, तो उस वीडियो को एक बार देख लीजिएगा। फिर आपको अदर्स फाइल या जो भी क्रैश फाइल है उनको आपको रिमूव कर लेना है। डिस्क्रिप्शन में वीडियो का लिंक है, जाकर देखिए और आपकी प्रॉब्लम काफ़ी हद तक फिक्स हो जाएगी। अब गाइस आपको वापस से मोबाइल की सेटिंग्स के अंदर आना है और यहाँ पर अबाउट फ़ोन के अंदर आना है। MIUI के लोगो पे आपको गाइस 3 बार टैप करना है। 3 बार नहीं, सॉरी गाइस, ये 7 बार होता है बेसिकली। 7 बार टैप करने के बाद आपका डेवलपर ऑप्शन ऑन हो जाएगा। फिर बैक कीजिए और यहाँ पर आइए गाइस, आपको एडिशनल सेटिंग्स के अंदर आना है। यहाँ पर आपको मिल जाएगा डेवलपर ऑप्शन, इस पर क्लिक कीजिए। क्लिक करने के बाद नीचे स्क्रॉल कीजिए। यहाँ पर आपको ड्राइविंग का गाइस एक ऑप्शन मिल जाता है, तो सिंपली आपको गाइस ड्राइविंग वाले ऑप्शन में चले जाना है। इनपुट आज का इनपुट के नीचे ड्राइविंग होता है, ये देखिए ड्राइविंग। यहाँ पर एनिमेशन स्केल है गाइस, इसको 0.5x पे आपको कर देना है। ड्यूरेशन एनिमेशन स्केल 0.5 से 3 स्केल आपको मिलती है, तीनों को 0.5x पे आपको सेलेक्ट कर देना है। सो गाइस यदि आप इन टिप्स को यूज़ करोगे तो 99% आपके इश्यूज फिक्स हो जाएंगे। उसके बाद भी नहीं होता है तो एक बार अपने डिवाइस का बैकअप बना लीजिए। बैकअप बनाने के बाद एक बार अपने डिवाइस को रीसेट कर लीजिएगा। रीसेट करने के बाद आपके इश्यूज फिक्स हो जाएंगे। आई होप गाइस ये वीडियो आपको जरूर पसंद आएगी। वीडियो पसंद आ जाए वीडियो को लाइक शेयर और चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर लीजिएगा, जिससे कि मेरे आने वाले प्रत्येक वीडियो के नोटिफिकेशन आप लोगों तक पहुंच सके।